गुलाम औरतें और चार शादियों का डरामा हकीकत जानिए कुरान से सलामकुम सलामती ऊपर आप सबके भाई क्या सोच रहे हो भाई मैं सोच रहा हूँ कि इस्लाम तो अमन या सलामती का दिन है तो इस्लाम में जंगी कैदियों जैसे गुलाम औरतें या लौंडियों की इजाजत क्यों है भाई ये कहानी आपको किसने सुनाई भाई मैंने तो खुद कुरान में माँ मलकत के बारे में पढ़ा है भाई पहली बात ये कि कुरान में माँ मलकत का लफ्ज अलहदा नहीं है बल्कि हर जगह ये लफ्ज ईमान के साथ आया है तो ये मुकम्मल लफ्ज माँ मलकत ऐ या ऐ हुम है और माँ के मानी जो मलकत लफ्ज मलिक से निकला है और मलिक के मानी इख्तियार के हैं और ऐमानु या ईमानुहुम दो लफ्जों से मिलकर बना है ईमान और कुम या हुम और ईमान के मानी कस्मे मुआहिदे शरायत के हैं और ऐमानु लफ्ज सूरा नंबर छियासठ की आयत नंबर दो में भी आया है और वहां सबने इसके मानी कस्मे मुआहिदे शरायत के किए हैं तो माँ मालकत ईमान के मानी जो इख्तियार में हो कस्मो मुआदे शराय से तो ये तो आपके मुलाजमीन हैं या वो लोग हैं जो किसी मजबूरी की वजह से आपके जेरे किफालत हों और इस लफ्ज में कोई जिन्स नहीं है यानी ये माँ मालकत ईमान यानी आपके मुलाजमीन या जेरे किफालत लोग मर्द भी हो सकते हैं और औरत भी

फाबीनी आनाती यज़हदून और अल्लाह ने फजीलत दी है तुम्हारे बाज को ऊपर बाज बीच खास रिस्क फिर नहीं जो लोग फजीलत दिए गए पलटाएंगे उनका रिस्क ऊपर जो इख्तियार में हो उनके कस्मों मुआहिदे शरायत से फिर वो हो बीच इसके बराबर क्या फिर साथ नेमत के अल्लाह की ये इनकार करते हैं तो भाई इस आयत में अल्लाह कह रहे हैं कि जिन लोगों को अल्लाह ने ज्यादा अता किया है वो लोग इसमें से अपने मा मालकत ई जो इख्तियार में हों उनके कस्मों मुआहिदे शराइ से यानी मुलाजिमीन या जेर किफालत लोगों को नहीं देते कि कहीं वो मामकत आई मान यानी मुलाजिमीन या जेर किफालत लोग उनके बराबर ना हो जाए तो ये उन लोगों का अल्लाह की नेमतों के साथ झगड़ा है तो यहाँ बात मुलाजिमीन या जेर किफालत लोगों की है और न किसी लौंडी या गुलाम औरत की और न किसी मुजक्र या मोनस जिन्स की बात है अच्छा भाई तो फिर अल्लाह ने चार शादियों या माम मलकत के इस्तेमाल की बात क्यों की है तोबा करो मेरे भाई इस्लाम तो एक दीने फितरत है तो अल्लाह ये चार शादियों जैसा गैर फितरी अमल करने का हुक्म कैसे देगा क्या आप बता सकते हैं कि कुरान में हजरत इब्राहिम की कितनी बीवियों का जिक्र है और बीवी या औरत के लिए किस लफ्ज का इस्तेमाल है भाई सिर्फ एक बीवी का जिक्र है और उसके लिए लफ्ज इमर का इस्तेमाल है अब ये बताएं कि कुरआन में हजरत मूसा की कितनी बीवियों का जिक्र है और बीवी औरत के लिए किस लफ्ज का इस्तेमाल है भाई सिर्फ एक बीवी का जिक्र है और बीवी औरत के लिए लफ्स इमरात का इस्तेमाल है अब ये बताएं कि कुरआन में हजरत लूत की कितनी बीवियों का जिक्र है और बीवी औरत के लिए किस लफ्ज का इस्तेमाल है भाई सिर्फ एक बीवी का जिक्र है और उसके लिए लफ्स इम्राअ का इस्तेमाल है अब ये बताएं कि कुरान में हजरत जक्रिया की कितनी बीवियों का जिक्र है और बीवी औरत �cit के लिए किस लफ्ज का इस्तेमाल है भाई सिर्फ एक बीवी का जिक्र है और उसके लिए लफ्स इम्रत का इस्तेमाल है अब ये बताएं कि कुरान में हजरत नूह की कितनी बीवियों का जिक्र है और बीवी औरत के लिए किस लफ्ज़ का इस्तेमाल है भाई सिर्फ एक बीवी का जिक्र है और उसके लिए लफ्ज़ का इस्तेमाल है तो मेरे भाई जब तमाम अम्बिया की में मौजूद एक ही बीवी की सुन्नत है जो इंसानी फितरत के मुताबिक है तो अल्लाह आपको एक से ज्यादा शादी करने का हुक्म क्यों देगा अच्छा भाई फिर जो सूरा अल तहरीन में खास नबी की अजवाज का जिक्र है वो क्या है भाई अजवाज के मानी बीवी के नहीं बल्कि साथी या जोड़े के हैं और बीवी या औरत के लिए लफ्ज़ इम्रत आया है जैसे सूरा नंबर 11 और आयत नंबर सतासी में हजरत इब्राहिम की बीवी के लिए इम्रात का लफ्ज है और सूरा नंबर 11 और आयत नंबर इक्यासी में हजरत लूत की बीवी के लिए इम्रात का लफ्ज है सूरा 28 और सूरा नंबर अट्ठाईस और आयत नंबर तेईस में हजरत मूसा की औरत के लिए इमरा का लफ्ज़ है सूरा 66 और सूरा नंबर छियासठ और आयत नंबर दस में हजरत नूह की बीवी के लिए इमरा का लफ्ज़ है और सूरा नंबर उन्नीस और आयत नंबर आठ में हजरत जक्रिया की बीवी के लिए इमरा का लफ्ज़ है तो कुरान में अम्बिया की बीवी या औरत के लिए इम्रत का लफ्ज आया है तो और अगर आप समझते हैं कि अजवाज के मानी बीवी के हैं तो आप पहले सूरा नंबर बीस की आयत नंबर तिरपन देखें और बताएं कि क्या बीवियां जमीन से उगती हैं जाला लकुमु अल महदन वकुम फी सुबुलना बिही अजवाजन मिन नबातिन शक्ता जिसने रखा तुम सबके लिए खास जमीन तैयार की हुई और बनाया तुम सबके लिए बीच इसके रास्ता और नाजिल जाहिर किया खास आसमान से पानी फिर हमने निकाली साथ इसके अजवाज उगने वाली से मुख्तलिफ भाई इस आयत में अजवाज के जमीन से निकलने की बात देखकर कर ये तो वाजे हो गया कि अजवाज के मानी बीवी के नहीं हैं और न ही इस लफ्ज़ का जिन्स से कोई ताल्लुक है और अजवाज के मानी जोड़े या साथी के हैं और ये साथी पौधों में और जानवरों में और इंसानों में कहीं भी हो सकते हैं और मर्द के साथी मर्द भी हो सकते हैं औरत और भी मगर अहम बात यह है कि इस लफ्ज का जिन से ताल्लुक नहीं बिल्कुल मेरे भाई अब जब आप सूरा तहरीम नंबर छियासठ की आयत एक से पांच में अजवाज के मानी साथी के करेंगे तो आपको वाजी हो जाएगा कि वहाँ बात नबी की बीवियों की नहीं बल्कि साथियों की बात हो रही है जिसके गलत इस्तेमाल से न सिर्फ नबी पर झूठ गढ़ा जाता है बल्कि चार शादियों का जवाब पैदा किया जाता है आप ये सूरा अल-तहरीम नंबर छियासठ की आयत एक से पांच देखे अल नबी लिमा मा महिला अल्लाह लका तब तगी मरदौता अजवा जी का वाहू गफूर रोहिम कद लकुम तहता ऐमी والله مولاكم وهو العليم الحكيم واذ اسر النبي الى بعض ازواجه حديثا فلما نبات به واظهره الله عليه عرف بعضه واعرض عن بعض فلما نباها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وَأَبْكَارَ أي خاص نبي क्यों तुम पाबंद करते हो जो खोला अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम तलाश करते हो रजामंदी तुम्हारे अजवाज साथियों की और अल्लाह मुआफ करने वाला रहम करने वाला यकीनन फर्ज किया अल्लाह ने तुम सब के लिए खोलना तुम सब के कस्मे माहिदे और अल्लाह तुम सबका मौला है और वो है खास अलीम खास हकीम और जब पोशीदा किया खास नबी ने तरफ बाज उसके अजवाज साथियों एक हदीस फिर नहीं जो खबर दी साथ इसके और जाहिर किया इसको अल्लाह ने ऊपर उसके जाना पहचाना किया उसके बाद को और दरगुजर किया बारे में बाज के फिर नहीं जो उसको खबर दी साथ इसके कहा किसने तुमको खबर दी ये कहा खबर दी मुझे खास अलीम खास खबीर ने अगर तुम लौटो तरफ अल्लाह के फिर यकीनन हट गए तुम्हारे दिल और अगर तुम जाहिर करो ऊपर उसके फिर बेशक अल्लाह वो है मौला उसका और जिबरील और इसलाह करने वाले खास मोमिनीन और खास मलायका बाद इसके जाहिर करने वाले शायद उसका रब अगर तुमको जुदा कर दे के बदल डाले उसके लिए अजवाज साथी बेहतर में से मुस्लिम जमात मोमिन जमात फरमा बरदार जमात लौटने वाली जमात हुक्म पर अमल करने वाली जमात सफर करने वाली जमात अलहदा होने वाली जमात और जल्द करने वाली तो मेरे भाई इस आयत में नबी के साथियों की बात हो रही है इसी तरह कुरान में जौज या अजवाज का लफ्ज अठासी मरतबा आया है और इसके अक्सर जगह मानी सब तर्जुमा करने वालों ने साथी या जोड़े के ही किए हैं मगर जब ये लफ्ज नबी के साथ या तलाक यानी जुदा होने के मौजू में आया तो जौज के मानी बीवी के करके न सिर्फ कुरान के मफहूम बदल दिए बल्कि औरतों को भी उनके बहुत सारे हुकूक से महरूम कर दिया जो अल्लाह ने औरतों को बराबरी की बुनियाद पर अता किए तो भाई फिर जो सूरा अल निसा नंबर चार की आयत नंबर तीन में दो तीन या चार शादियों का जिक्र है वो क्या है भाई वो तो मुआशरे के कमजोर तबके की किफालत के बारे में है आपकी माली हैसियत के मुताबिक आप पहले सूरा निसा नंबर चार की आयत नंबर तीन देखें व इन खिफ तुम अल्लाह तुश फी लकुम मीना अल

मुयसर हो तुम सब के लिए खास नजरअंदाज तब के औरतों में से दो और तीन और चार फिर अगर तुमको खौफ हो कि नहीं तुम अदल कर सको फिर एक या जो इख्तियार में हो तुम सब के कस्मे मुआहिदे शराय से ये है कमतर के नहीं तुम अफसोस करो तो भाई इस आयत में चंद लफ्ज बहुत अहम हैं। पहला लफ्ज अल यतामा है जब यतीम लफ्ज के साथ अल लग गया तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह किसी खास यतीम की बात कर रहे हैं तो ये तो बेसहारा लोग हैं और इसमें कोई जिन्स नहीं और दूसरा लफ्ज अल निसा है निसा का बुनियादी लफ्ज़ नून सीन वाव है और नसू का लफ्स कुरआन में नंबर पांच और आयत नंबर तेरह और सूरा नंबर छह और आयत नंबर चवालीस और सूरा नंबर सात और आयत नंबर एक सौ पैंसठ और सूरा नंबर नौ और आयत नंबर सरसठ और दीगर आयात में भी आया है जहाँ इसके मानी भूलने या नजरअंदाज के हैं और जब निशा के साथ अल लग गया तो अल निशा के मानी खास भूले या नजरअंदाज किए हुए लोग या तबके के हैं जिसको मुआशरे का कमजोर तबका भी कह सकते हैं और कुरान में अल निसा का लफ्ज़ के साथ काफी जगह आया है और रिजाल लफ्ज़ के बुनियादी हरूफ रॉ जीम लाम है जिसके मानी तर्जुमा करने वालों ने कहीं पाओ और कहीं मर्द और कहीं लोग के किए हैं मगर इस लफ्ज के दुरुस्त मानी खड़े होने वाले मजबूत लोग हैं और जब इस रिजाल लफ्ज के साथ अल लग गया तो अल रिजाल यानी खास रिजाल हो गया तो अल रिजाल मुआशे का खड़े होने वाला मजबूत या हुक्मरान तबका है जो मर्द भी हो सकते हैं और औरत भी और इसमें तीसरा लफ्ज निकाह है और निकाह के मानी मुआदे के हैं जैसे शादी पर निकाह नामे यानी मुआदे पर दस्तखत किए जाते हैं कारोबार में मुआहदे किए जाते हैं और जिंदगी के दीगर मामला में मुआहदे किए जाते हैं तो इस आयत में अल्लाह कह रहे हैं कि आप मुआरे के बेसहारा और नजरअंदाज तबके औरतों की मदद करने का मुआहदा कर लीजिए जितनी आपकी गुंजाइश हो दो और तीन और चार और अगर आप समझते हैं कि आप ज्यादा का ख्याल नहीं कर सकते तो बस एक का ख्याल कर लें और अगर ये भी ना कर सकें तो जो लोग आपके जेरे किफालत हैं जैसे मुलाजमीन वगैरह तो उनका ही ख्याल कर लीजिए तो मेरे भाई ये आय तो इंसानी हुकूक के बारे में है इसको आप कहा बुनियाद बनाकर चार शादियों जैसे गैर फित्री अमल की सोच रख सकते हैं लेकिन भाई ये मुआहिदा शादी वाला भी तो हो सकता है हो सकता है कि अल्लाह उन खास यतीमों में से खास नजरअंदाज लोगों या औरतों से शादी करने का मुआहिदा करने को कह रहे हो भाई अगर आप सूरह नंबर चार की आयत नंबर एक सौ सत्ताईस और एक सौ अट्ठाइस देखें तो इन आयात में अल्लाह बता रहे हैं कि लोग यतीम बेसहारा नजरअंदाज लोगों औरतों को हक तो देते नहीं यानी मदद करने का मुआहिदा तो करते नहीं और शादी का मुआहिदा करने को तरजीह देते हैं जिससे उनकी इम्राउत यानी बीवी को परेशानी होती है। आप सूरा नंबर चार की आयत नंबर 127 और 128 देखें। वयस्तफतुना का फी अलनिसाई कुली अल्लाहु युफ्तीकुम फी हिन्ना वमा युतला अलेयकुम फी अलकिताबी फी यतामा अलनिसाई अल्लती ला तुतुना हुन्ना ما كتب لهن وترغبون ان تنكحوهن والمستضعفين من البلدان وان تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فان الله كان به عليما وان امراه خافت من بعلها نشوزا او اعراضا فلا جناح عليهما ان يصلحا بينهما صلحا والصلح خير واحضرت الانفس الشح وان تحسنوا وتتقوا فان الله كان بما تعملون خبيرا और तुमसे फतवा तलब करते हैं बीच खास नजरअंदाज तबके औरतों के कह दो अल्लाह तुमको फतवा देता है बीच इनके और जो तिलावत किया ऊपर तुम सबके बीच खास किताब बीच यतीम बेसहारा खास नजरअंदाज तबके औरतों के खास वो जो नहीं तुम उनको देते जो लिखा है उनके लिए और तरजीह देते हो कि तुम उनसे निकाह मुआहिदा कर लो और खास इजाफी कमजोर खास पलने वालों में से और के तुम कायम हो खास बेसहारा के लिए साथ खास इंसाफ और जो तुम अमल करते हो भलाई में से फिर बेशक अल्लाह है साथ उसके इल्म रखने वाला और अगर इमरअत औरत या बीवी को खौफ हो उसके शोहर से जुड़ जाने का या जाहिर करने का फिर नहीं गुनाह इल्जाम ऊपर उनके के इसलाह कर लें बीच उनके इसलाह और खास इसलाह बेहतर है और हाजिर होती हैं खास नफ्स की खास लालच और अगर तुम एहसान करो और मोहतात रहो फिर बेशक अल्लाह है साथ जो तुम अमल करते हो खबर रखने वाला तो भाई इन आयत में अल्लाह बता रहे हैं कि लोग यतीम निसा, यानी बेसहारा खास नजरअंदाज तबके औरतों को उनका हक नहीं देते और तरजीह देते हैं कि ऐसा मुआहिदा कर ले जिस मुआदे से उनकी इमराआत बीवी को तकलीफ हो तो इससे ये तो वाजे हो गया कि यतीम निसा, यानी बेसहारा खास नजरअंदाज तबके औरतों के साथ उनकी मदद करने का मुआहिदा करना है और ऐसा मुआहिदा नहीं करना जिससे बीवी को तकलीफ हो और अल्लाह इम्राउत यानी बीवी या औरत को कह रहे हैं कि अगर आपका बाल यानी शोहर ऐसा मुआदा कर रहा है जिससे बीवी को तकलीफ हो तो शोहर की इसलाह करानी है यानी उसको समझाएं कि अल्लाह ने यतीम बेसहारा की मदद करने का कहा है तो उसकी मदद कीजिए उसको माल दीजिए और अगर वो शादी के लायक हो तो उसकी शादी का मुआहदा या निकाह किसी और से करवाएं मगर अपनी हवस में किसी और को सहारा देने के लिए अपनी बीवी की जिंदगी बर्बाद मत कीजिए और एक औरत का महल दूसरी औरत के मकबरे पर मत बनाइए अपनी जाति हवस की तस्कीन के लिए तो मेरे भाई याद रखें कि अल्लाह ने कुरान में किसी नबी की एक से ज्यादा बीवी का जिक्र नहीं किया शोहर के लिए बाल का लफ्ज इस्तेमाल किया और बीवी या औरत के लिए इमरात का लफ्ज इस्तेमाल किया और अजवाज के मानी साथी के हैं और इस लफ्ज का किसी जिंस से या इंसान लाजमी होने से कोई ताल्लुक नहीं निसा के मानी कमजोर नजरअंदाज किए हुए के हैं और अल निसा मुआरे के नजरअंदाज लोग हैं जो मर्द भी हो सकते हैं और औरत भी अल रिजाल के मानी मर्द के नहीं बल्कि खास खड़े होने वाले मजबूत के हैं तो अल रिजाल माशरे का मजबूत या हुक्मरान तबका है जो मर्द भी हो सकते हैं और औरत भी और माँ मलाकत हमारे गुलाम नहीं बल्कि मुलाजिमीन या जेर किफालत लोग हैं जो मर्द भी हो सकते हैं और औरत भी और अल्लाह का दीन एक दीन फितरत है और इसमें चार शादियों जैसे किसी गैर फितरी अमल की कोई गुंजाइश नहीं जिसका जवाज़ अल्लाह के नबी पाक के साथ शादियों का झूठ घड़के पैदा किया गया ताकि दीन के ठेकेदारों के पास अपनी हवस पूरी करने का जवाज़ बनाया जाए और जब आप इन आयात में अजवाज और अल निसा और इत और अल रिजाल और निकाह का तर्जुमा दुरुस्त करेंगे तो आपको समझ आएगा की इस्लाम सिर्फ मर्दों के लिए नहीं बल्कि इंसान के लिए दीन है जिसमें मर्दो औरत में जींस की बुनियाद पर कोई फजिलत नहीं है